ये देखो मेरा बॉडी बिल्डर, ये देखो मेरा अदालत और ये देखो मेरा कटोरा। जाबे बुढ़े, इस कटोरे को तो मैं ऐसी की तैसी। अरे ये बुढ़िया ने मेरा दादा का घेला फेंक दिया। रुक जाओ, मैं इससे भी अच्छा और तगड़ा बॉडी बिल्डर बनाकर मैं अपने दादा को दूंगा तो दादा मेरा बहुत ज्यादा खुश हो जाएगा। और उस बुढ़ी को फिलहाल मैं काम करने में लग जाता हूँ, नहीं तो मेरा दादा गुस्सा हो जाएंगे। अभी मेरा दादा रो रहा होगा, लेकिन मैं उस बुढ़ी का बदला लेके ही रहूंगा। रुक जाओ, मैं इस तरह से इसको डिजाइन करूंगा ना जो देखने वाला देखते रह जाएगा। दादाजी ये लो, उस बुढ़ी को दिखाना और खूब जलाना।